अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपको दोस्तों से कि एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज मैं आपके लाया हूं होंडा 125 सिंपल और होंडा 125 स्पेशल एडिशन का एक डिटेल रिव्यू। दोनों बाइक जो है 2022 मॉडल हैं। इस वीडियो के अंदर डिटेल बात करेंगे दोनों बाइक के अंदर क्या डिफरेंसेस हैं। सेम जो पहले जो डिफरेंसेस आप दोनों बाइक के अंदर देख सकते हैं कि इस दफ़ा होंडा ने ग्राफिक्स जो है वो दोनों बाइक से जो है वो चेंज किए, स्पेशल एडिशन के भी सादे के भी। और इस दफ़ा होंडा क्लेम करता है कि उन्होंने 55 चेंजेस किए हैं दोनों बाइक्स के अंदर, जिसमें से 38 चेंजेस जो है वो इन्होंने इंजन के अंदर किए हैं और 17 चेंजेस जो है वो बॉडी के फ्रेम के अंदर किए हैं। जिसके अंदर जो बड़ी जो चेंजेस हैं वो इसका जो है वो इन्होंने गियर शिफ्टर जो है उसके ऊपर काम किया। टैक्टर की जो आवाज़ें आती थी इस दफ़ा वो आवाज़ें जो वो ख़त्म हो गई हैं। आवाज़ के अंदर बाइक की चेंजेस की हैं। वीडियो के अंदर आपको बाइक की आवाज़ बताएंगे, दोनों बाइक्स की बैटरी डिफरेंसेस बताएंगे, सेल्फ मॉडल क्यों लेना चाहिए, ये मॉडल क्यों लेना चाहिए, दोनों के डिफरेंसेस आपको डिटेल से बताएंगे। और वीडियो के साथ आपने बने रहना है, वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है और कमेंट सेक्शन में आप हमारे से सजेशन ले सकते हैं। तो जी स्टार्ट करते हैं इसके मीटर से। सबसे पहले मैं आपको एक बात कहूँगा, दोनों बाइक्स के जो है वो मीटर तकरीबन सेम है। ये ओनर्स जो है यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये बाइक अभी दोनों बिक चुके हैं। और अगर आप इसके इस फ्रंट पैनल की बात करें तो दोनों की में जो है वो डिफरेंट है। इसके अंदर आपको यहाँ पे हॉर्न मिलेगा, इंडिकेटर मिलेंगे, हेडलाइट और वो साथ जो इंडिकेटर। फ्रंट इसका मैं आपको दिखा देता हूँ। फ्रंट दोनों बाइक्स का जी सेम है, सेम हेडलाइट साइज़, सेम होंडा का एम्बलम, सेम हॉर्न की जगह शॉक का कलर सेम, दोनों की चीज़ें सेम है। टायर साइज़ भी सेम है। दोनों बॉडीज़ में सिर्फ वेट का डिफरेंस है। सादा 125 100 किलो का और दूसरा 125 108 किलो का। इसके अंदर होंडा ने 2022 मॉडल के अंदर जो है वो अपना नया कलर्स इंट्रोड्यूस करवाए हैं, जो कि 2015 मॉडल से काफ़ी रिजेम्बलेंस इनकी है। ग्रे वाइट कलर मिक्स है, साथ ब्लू और ग्रीन उसकी मिक्स हुआ है। इंजन के ऊपर बात करें तो इंजन जो है वो सेम दोनों के अंदर 125 सीसी इंजन है, लेकिन 2022 मॉडल जो सादा 125 है वो 4 गियरों के ऊपर आता है, जबकि दूसरा 125 जो है स्पेशल एडिशन वो 5 गियरों के ऊपर है। और इसके यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी जो है वो ये सिंपल है। जो दूसरा बाइक होगा मैं आपको भी दिखाऊंगा, उसके अंदर काफ़ी मॉडिफिकेशन है इस जगह के ऊपर। इसका रेक्टिफायर भी छोटा होता है, दूसरे बाइक का रेक्टिफायर बड़ा है। आगे वीडियो में इंशाल्लाह दोनों की बैटरियाँ आप चेंज करके दिखाएंगे, बैटरियों का डिफरेंस, आवाज़ का डिफरेंस और इसकी टूल किट और जो चेंजेस किए हैं वो भी मैं दिखाऊँगा। ये जी बैटरियाँ हम अभी चार्ज कर रहे हैं, सादे की भी स्पेशल एडिशन की। ये बाइक जो हैं वो भी दोनों जो हैं वो बिक गए हैं माशाल्लाह। अभी वीडियो हम बना ही रहे थे कि दोनों जो है मोटरसाइकिल बिक गए हैं। आप देखें कि इसकी बैटरी जो है वो बड़ी है दूसरे के मुकाबले में, क्योंकि ये सेल्फ स्टार्ट है। इसका एक ये फ़र्क है, मैं ये दिखाना चाहता था। और लकीली ये बाइक जो है वो अभी वीडियो बनते ही जो है उसके दरमियान ये जो है वो बिक गया। तो अब इसकी बैटरी को जो है वो चार्ज करेंगे और दोबारा जो है वो इंस्टॉल करेंगे चार्ज करके। सादे 125 2022 की जी प्राइस है 1,47,500। जैसे कि देख सकते हैं दुमची के ऊपर ये लिखा हुआ है और टैक्स जो है वो इसके अंदर इंक्लूड होता है। इसके अलावा 6,500 का इसका नंबर लगता है इस्लामाबाद का और पिंडी का जो आप लगवा सकते हैं। बैक के ऊपर जो है वो तकरीबन दोनों बाइक सेम है, वही गद्दी का साइज़ है, कोई चेंजेस इन्होंने इनकी 70 के अंदर जो है इन्होंने ये बैक प्लास्टिक की उन्होंने ऐड की थी और ये अभी भी जो है वो इसकी जो है वो लोहे की आती है। और दुमची तकरीबन सेम है, सिलेंसर सेम है, कार्बन सिलेंसर है। बैक के ऊपर सेम लाइट, सेम चीज़ें जो पिछले 30-35 साल से पाकिस्तान में बिकी जा रही हैं वो चेंजेस नहीं हुई। इसका जो चेन कवर है जी आप देख सकते हैं, चेन कवर दोनों का सेम है। जो CD70 ड्रीम है उसके अंदर ये बॉडी मैच आता है। अगर रेड है तो रेड चेन कवर और सामान आता है, ब्लैक है तो उसके साथ ब्लैक, सिल्वर है तो उसके साथ भी ब्लैक आता है। अब ये जी आपको लेकर चल रहे हैं स्पेशल एडिशन की तरफ। तो स्पेशल एडिशन सबसे पहले इसका मीटर मैं आपको दिखा देता हूँ। स्पेशल एडिशन का मीटर जो है वो बिल्कुल सेम सादे बाइक की तरह है, लेकिन जो इसका ये यूनिट है सारा ये थोड़ा सा इससे चेंज आप देख सकते हैं। पहले वीडियो में इसका हॉर्न थोड़ा सा बड़ा उन्होंने बनाया है। इसका जो ये इंडिकेटर है ये प्रेस होता है जी, और इसको फिर आप बाद में इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ से। ये देखिए लग गया, ये हमने दबाया इसको दोबारा तो ये बंद हो गया। ये इसकी हाई बीम, लो बीम, लाइट्स वगैरह सारा पैनल है, बाकी सेम इशारे फ्रंट। इस दफ़ा इन्होंने जी इसका आप देख सकते हैं होंडा का बड़ा प्यारा इन्होंने स्पेशल एडिशन के जो कलर जो है इंट्रोड्यूस कराए, मुझे बड़े खूबसूरत लगे हैं। टापे भी बड़े खूबसूरत हैं जी इसके। अच्छा जो मैं बात कर रहा था, आपने इसके अंदर ये चेंजेस चेक की होंगी कि जो इसका यहाँ पर प्लग लगा हुआ है उसका जो कवर है वो भी काफ़ी जो है वो खूबसूरत स्पेशल एडिशन में थोड़ा सा बड़ा इन्होंने लगाया हुआ है। इसका जो यहाँ पे सपोर्ट के लिए ये सिस्टम है ये भी थोड़ा सा इन्होंने इन्हांस किया। ये 5 गियर वाली मशीन है और काफ़ी मतलब जो है वो स्मूथ चलती है, तेज़ चलती है दूसरे के मुकाबले में। और ये भाइयों ने अभी यहाँ पर ख़रीदा है और अभी इसकी मैं आवाज़ भी आपको चेक कराऊंगा जी स्टार्ट करके। काफ़ी माशाल्लाह खूबसूरत लग रहा है। बैक से ये सेम है दूसरे बाइक की तरह, कोई चेंजेस इसके अंदर बैक के अंदर नहीं मौजूद। साइड के ऊपर इसके ऊपर जो इसके चेन कवर है और जो इसका इंजन का जो हेड है उसके अंदर आप ये देख सकते हैं मॉडिफिकेशन है, क्योंकि ये 5 गियरी डिवाइस है तो इसके अंदर इन्होंने यहाँ पे अपना सिस्टम लगाया हुआ है 5 गियरों वाला। इसके चेन कवर और ये चीज़ें दूसरे बाइक के मुकाबले में थोड़ी सी भारी, थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग आपको फील, कलर में भी फील हो रहा होगा और वैसे भी ये देखने में भी बहुत ज़्यादा भारी है।
ये जी बैटरी री इंस्टॉलेशन इसकी कर रहे हैं अभी। इसमें टूल किट भी है, वो डालेंगे। और दोनों की बैटरी के अंदर फ़र्क देखें आप, एक की बैटरी बहुत बड़ी है, इसकी बैटरी छोटी है। टूल किट जो है वो दोनों की तकरीबन जो है सेम है। ये एक्सपर्ट फैज़ान साहब हैं जी, बैटरी लगा दी है इन्होंने, बैटरी चार्ज करके लाए हैं। ठीक है, लेकिन जी इसमें भी इन्होंने चेंजेस किए हैं। ये लोहे की जगह प्लास्टिक का लगा दिया टूल किट, और बाकी चेंज है एक इसकी यहाँ पे जो रेक्टिफायर इसका जो लगा हुआ। सादे 125 में ये नहीं होता। अभी इसको क्लोज करेंगे। इसका बड़ा है, इसमें छोटा होता है, इसका बड़ा रेक्टिफायर है। बड़ा है। ये एक्सपर्ट फैज़ान है, ये हमें गाइड कर रहे हैं जी। गाइस ये देखें जी, आपके लिए स्पेशल एडिशन में अभी स्टार्ट करने वाला हूँ। फ्रेश जो है फैज़ान साहब जो है वो इसमें पेट्रोल डाल रहे हैं। पिछली दफ़ा आपने बड़ा जी गिला किया कि आपने जी बाइक हमें दूसरा वाला स्टार्ट करके दिखा दिया। सेम आवाज़ है लेकिन उम्मीद है जी कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। बड़ी प्यार से आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है, अपनी तरफ से छोटी वीडियो बनाई है, क्योंकि वीडियो जो है वो लोग ज़्यादातर देखें, बोर भी ना हो और अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाएं। दोनों की मैंने बैटरियाँ दिखाई हैं, टूल किट्स आपको दिखाई हैं। जो चेंजेस थे दोनों बाइक तकरीबन एक जैसे ही हैं। कुछ कुछ जो चीज़ें दोनों के अंदर जो चेंजेस हैं उसके अंदर जो माइनर चीज़ें हैं वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं। मजीद अगर आपको कोई क्यूरी है कमेंट सेक्शन में आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। ये शोरूम वाह महमूद होंडा सेंटर जो कि वाह कैंट के अंदर मौजूद है, निसार चर्सी टिक्का के बिल्कुल सामने 5S होंडा की डीलरशिप है, जिसके अंदर आपको बाइक्स मिलेंगी, हर तरह की होंडा की बाइक्स और स्पेयर पार्ट्स के साथ। वाह कैंट इस्लामाबाद, रावलपिंडी, हर जगह का जो है नंबर भी यहाँ पर लगाया जाता है। उसके लिए आप हमारे से रब्ता कर सकते हैं हमारे दिए गए नंबर के ऊपर। और अगर आपको कोई हमारी दिल आज़ारियों की बात आपको हमारी बुरी लगी हो तो उसके लिए मैं माजर चाहता हूँ। अगली वीडियो में मिलते हैं। ड्राइव सेफ, अपना ख्याल रखें। मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट ऐसे के। पीस आउट।